एक कविता है याचना। मैंने पहाड़ से मांगा अपनी स्थिरता का थोड़ा सा अंश मुझे दे दो, पहाड़ का मन न डोला। मैंने पहाड़ से मांगा अपनी स्थिरता का थोड़ा सा अंश मुझे दे दो, पहाड़ का मन न डोला। मैंने झरने से कहा दे दो थोड़ी सी अपनी गति मुझे भी, झरना अपने नाद में मस्त रहा कुछ न बोला। मैंने धूप से मांगी थोड़ी सी पवित्रता, वो अपने दलों में मुस्कराती रही। मैंने फूलों से मांगी जरा सी कोमलता और चिड़िया से उसका चुटकी भर आकाश, लहरों से थोड़ी सी चंचल तरलता और धूप से एक टुकड़ा उजास, ओक में भरने को खड़ा रहा। मैंने पहाड़ से मांगा अपनी स्थिरता का थोड़ा सा अंश मुझे दे दो, पहाड़ का मन न डोला। मैंने झरने से कहा दे दो थोड़ी सी गति मुझे भी, झरना अपने नाद में मस्त रहा कुछ न बोला। मैंने धूप से मांगी थोड़ी सी पवित्रता, वो अपने दलों में मुस्काती रही। मैंने फूलों से मांगी जरा सी कोमलता और चिड़िया से उसका चुटकी भर आकाश, लहरों से थोड़ी सी चंचल तरलता और धूप से एक टुकड़ा उजास, ओक में भरने को खड़ा रहा देर तक, कहीं से कुछ न पाया। याचना अकारथ जाते आहत मन लौट आया, तरस खाया हवा ने हौले से कान में बोली नाहक हो उदास, अपने से बाहर निकलो, निश्चल सहज हो जाओ, ये सब प्रचुर है तुम्हारे पास, ये सब प्रचुर है तुम्हारे पास। वाह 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 वाह। मेरा एक निवेदन और है, थोड़ा सा और उन्मुक्त हो जाइए तो मुझे भी उन्मुक्तता मिलेगी। आज मेरे साथ, जी हाँ, मेरा मानना है जैसा मैंने कहा पहले ही, ये कविता सम्मेलन है, कवि सम्मेलन नहीं है। तो जो लोग कविता सुनने आए हैं वो सत्यनारायण की कथा की तरह कविता न सुने, तबीयत से सुने। सुने फिर से कविता को इसे। मैंने पहाड़ से मांगा अपनी स्थिरता का थोड़ा सा अंश मुझे दे दो, पहाड़ का मन न डोला। मैंने झरने से कहा दे दो थोड़ी सी गति मुझे भी, झरना अपने नाद में मस्त रहा कुछ न बोला। मैंने धूप से मांगी थोड़ी सी पवित्रता, वो अपने दलों में मुस्काती रही। मैंने फूलों से मांगी जरा सी कोमलता और चिड़िया से उसका चुटकी भर आकाश, लहरों से थोड़ी सी चंचल तरलता, धूप से टुकड़ा भर उजास, ओक में भरने को खड़ा रहा देर तक, कहीं से कुछ न पाया। याचना अकारथ जाते आहत मन लौट आया, तरस खाया हवा ने हौले से कान में बोली नाहक हो उदास, अपने से बाहर निकलो, निश्चल सहज हो जाओ, ये सब प्रचुर है तुम्हारे पास। मांगने से कुछ नहीं मिलेगा, देने से पाओगे, और जितना ही हरियाली बांटोगे अंदर हरे हो जाओगे। वाह।